डॉक्टर साहब की होया? डॉक्टर साहब की होया? की होया? ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸਰਤਾਜ ਗੁੱਲ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਫਾਰਮ ਤੇ, ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ? नहीं सर। ਜਲਦੀ ਕਰ, ਜਲਦੀ ਗੇਟ ਤੇ ਚੱਲ, ਜਲਦੀ ਗੇਟ ਤੇ ਪਹੁੰਚ, ठीक है जी, ठीक है, पहुंच। ਇਸਤਕਬਾਲ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। अच्छा जी, ठीक है जी। आई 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 IIPTI, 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 IIPTI. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? सब ठीक है? ठीक जी। ये क्या है? इसको तो फेंक के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, नेक ख्वाहिशात पूरी करे और हर किस्म की मुश्किलात परेशानियां दूर करे। जो बहनें मेरे चैनल पे नई हैं उनसे गुजारिश है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो शुरू करते हैं आज का व्लॉग। कोविड-19 को मतलब है इसके 19 पॉइंट्स हैं जो किसी भी मुल्क पर किसी भी तरीके से अप्लाई हो सकते हैं। ये उस मुल्क की अपनी इम्यूनिटी उन्होंने डेवलप करनी होती है। पाकिस्तान का डायल कोड +92 इसलिए है क्योंकि इमरान खान ने 92 में वर्ल्ड कप जीता था। N95 मास्क को N95 इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें 95 सुराख होते हैं। खान साहब अल्लामा इकबाल को शायर मशरिक इसलिए कहा जाता है क्योंकि उन्होंने सारे शेर मशरिक की तरफ मुंह करके लिखे। मुराद सईद को मुराद सईद इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो लोगों की मुरादें पूरी करते हैं। गाय का दूध बेचने वालों को गायनोकोलॉजिस्ट कहते हैं। 7 अप का मतलब ये 7 किस्म के खाने हजम करता है। रेडियो सुनने वाले को रेडियोलॉजिस्ट कहते हैं। ड्रम बजाने वालों को डर्माटोलॉजिस्ट कहते हैं। साइकिल चलाने वालों को साइकोलॉजिस्ट कहते हैं। गाड़ियों में डेंट निकालने वालों को डेंटिस्ट कहते हैं। फोन सुपर कार डालने वालों को कार्डियोलॉजिस्ट कहते हैं।
1122 का मतलब है कि मरीजों को एक एक या दो दो करके एम्बुलेंस में अस्पताल लाया जाए। आईफोन 11 में 11 कैमरे हैं। CSS 19 पास करने वालों का मतलब है कि वो पहले 19 बार फेल हुए। दोपहर पानी देते हैं सब कुछ देते हैं। F16 का नाम F16 इसलिए है क्योंकि इसमें 16 टायर होते हैं। थैलेसीमिया इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें मरीज को हर महीने खून की थैलियां लगती हैं। विंडो 10 इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें 10 विंडो होती हैं। बाईपास सर्जरी को बाईपास इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें कामयाब हो गए तो पास, नाकाम हो गए तो बाय बाय। कोविड-19 के 19 नुकात हैं, ये 19 के 19 नुकात दर्ज झैल हैं। नंबर 1, सबसे पहले आपको घबराना नहीं है। नंबर 2, ये एक आम फ्लू जैसा है। नंबर 3, ये सिर्फ 2% अलामत आती हैं। नंबर 4, मैं लॉकडाउन नहीं करूँगा। नंबर 5, हम स्मार्ट लॉकडाउन करेंगे। नंबर 6, इससे ज़्यादा अमवात तो खांसी में हो जाती हैं। नंबर 7, पाकिस्तान में C कैटेगरी का वायरस है। नंबर 8, लोग समझते ही नहीं है। नंबर 9, ये आम फ्लू नहीं है। नंबर 10, लाहौरियों जैसा जाहिल कोई नहीं है। नंबर 11, अगर वायरस रहा तो जिम्मेदार अवाम होगी। नंबर 12, दुकानें खोल दो। नंबर 13, अपोजिशन जो बोले उसको उल्टा करो। नंबर 14, अवाम से इस वायरस के बारे में हकाइक छुपाएं। नंबर 15, WHO की नहीं सुननी। नंबर 16, डॉक्टर की नहीं माननी। नंबर 17, अपोजिशन को जेल में डाल दो। नंबर 18, सिलेक्ट लॉकडाउन। नंबर 19, कोविड-19 मतलब कोविड के 19 नुकात। मैंगो को उर्दू में आम इसलिए कहा जाता है क्योंकि गर्मियों में ये आम मिल जाते हैं। मोटरसाइकिल CD70 का नाम 70 इसलिए है क्योंकि इसमें 70 इंजन होते हैं। इस वक्त कोविड-19 की वजह से इनडायरेक्टली हमारा क्लाइमेट चेंज हुआ है और एयर क्वालिटी को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। अल्लाह का करम है, आप लोग देख रहे हैं कि इतनी ज़्यादा तादाद में बारिशें पाकिस्तान में जो हो रही हैं वो कभी नहीं हुई जो इस दफ़ा हुई हैं। इसका क्रेडिट भी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को मैं दे रही हूँ। इमरान खान जब भी आते हैं वो बहरान में आते हैं, उनकी किलर स्माइल है और वो जब भी कैमरे पे आते हैं उनकी बॉडी लैंग्वेज बहुत अच्छी होती है। इतना रोब और दबदबा होता है उनके स्टाइल का कि हमारे जहन में कोई डाउट होता है वो भी हम उल्टा अपने जहन से निकाल देते हैं। दोपहर पानी तो दे दो। देते हैं। आप लोगों को पता है पिछली हुकूमतों ने बहुत लूट मार की है, मुल्क का उन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया है, खजाने में कुछ नहीं छोड़ा। ये पिछली हुकूमतों का सारा कसूर है। हमने आपको रोटी भी देनी थी, पानी भी देना था, लेकिन अब खजाना खाली है। अब आप सिर्फ सब्र करें, शुक्र करें और कुछ भी नहीं है इसके अलावा।
सरताज गुल। हो- हाय हाय पीटीआई, हाय हाय पीटीआई, हाय हाय पीटीआई, हाय हाय पीटीआई, हाय हाय पीटीआई। तेरा शेर मेरा शेर, नवाज शेर, नवाज शेर। नवाज शरीफ जिंदाबाद, नवाज शरीफ जिंदाबाद, नवाज शरीफ, जिंदाबाद। तेरा शेर मेरा शेर, नवाज शेर, नवाज शेर, नवाज शरीफ जिंदाबाद, नवाज शरीफ, जिंदाबाद। तेरा शेर मेरा शेर, नवाज शेर नवाज शेर, नवाज शरीफ, जिंदाबाद नवाज शरीफ, जिंदाबाद नवाज शरीफ। जिंदाबाद। शरीफ का जलसा होता हमें क्या क्या मिलना था? बिरयानी, मिठाई, बोतलें। नवाज शरीफ जिंदाबाद, बिरयानी, जिंदाबाद, मिठाई, जिंदाबाद, बोतला, जिंदाबाद, नवाज शरीफ। जिंदाबाद। उम्मीद है आप लोगों को मेरा व्लॉग पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत तो हमें याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।